उस एक्साइटमेंट में उतर पाते। जी हाँ, दिस इज द फर्स्ट इन एज सीरीज, एज 60 सीरीज। ये है मोटोरोला एज 60 फ्यूजन। इसके बारे में बिफोर स्टार्टिंग मैं एक दो तीन चीजें कहना चाहता हूँ। एक चीज डेफिनेट है कि मोटोरोला सुनता है जो फीडबैक दे रहे हैं। अब बहुत सारे लोगों ने एज सीरीज के फोन्स लिए, उसके बाद में ऑनलाइन लोगों ने कहा कि हीट अप होता है, ये होता है, वो होता है। दे हैव लिसन टू दैट एंड मेड सर्टेन चेंजेस। बहुत सारी दूसरी भी चीजें, फॉर एग्जांपल कैमरा एंड अपडेट्स, इसके बारे में बहुत बात होती है, उसमें भी अपग्रेड्स लाए हुए हैं, उसमें भी चेंजेस आए हुए हैं।